गाइस कुछ ऐसे लाइफ हैक्स जो आपकी जान बचा सकते हैं, और लास्ट वाले को बिल्कुल भी मिस मत करना। नंबर 1 दोस्तों, अगर आप किसी जंगल जैसी जगहों में फंस गए हो और आपके पास आग जलाने के लिए कुछ भी नहीं है, तो आप प्लास्टिक की बोतल को जला सकते हो। नंबर 2, अगर आप किसी ऐसी जगह पर हो जहाँ पर पीने योग्य पानी नहीं है, तो आपको एक प्लास्टिक की बोतल लेकर उसके ढक्कन में 2 छेद कर देना है और उसको बीच में से काट कर उसके अंदर एक कपड़ा और कुछ कोयले डाल देना है, जिससे आपका पानी छनकर आ जाएगा। लेकिन नंबर 3 के बारे में जानने से पहले अगर आप भी इंडिया से प्यार करते हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। नंबर 3, अगर आप कोई ठंडे इलाके में और आपको ठंड लग रही है, तो आपको अपने शर्ट के अंदर कुछ सूखे पत्ते को डाल लेना है।